अस्सलाम वालेकुम। जाल रेट अपडेट करते हैं आज के। बजरी पट्टा 500, बड़ा 600, क्रीम बड़ा 4,000, गिरे का पट्टा 3,000, गिरे वाला 2200, गिरे का पट्टा ले रहे हैं गिरे का बड़ा 1700 रुपये, ठीक है। पल वाला 2600, पल का पट्टा 2200, 300 रुपये, 300, 250 1300, लगभग 1500 रुपये और गुड़ियल ले रहे हैं 5,000 रुपये। कॉन्टैक्ट नंबर 021021525 इसके ऊपर से बैलेंस में वो वीक रेट कब तक के हैं ये? दिन करा पूरे वीक ही करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम अली भाई, आज के जाल रेट अपडेट करते हैं। आज बजरी चलती है भाई 500 रुपये, बड़े नीचे चलनी है 650 रुपये, इधर बड़े 1000 रुपये, ये बड़े 1000 रुपये, तीनों बड़े 1600 रुपये, कलर नंबर बड़े 1800 रुपये, बड़े 4000, कॉफी के पट्टे 3000, बड़े कॉफी के बड़े 3000, बड़े के पट्टे 2500, कॉफी बड़े 2500, बड़े के पट्टे 1600, ओवरों का 2500 रुपये की बजरी 3000 से 4000 रुपये, कॉमन डस्ट 300 रुपये, रेड डस्ट 150 रुपये। कॉन्टैक्ट नंबर है 05। कब तक के रेट हैं ये? फिलहाल आज के रेट है, लेकिन अगर आम दिन में होगी किसी के पास क्वान्टिटी में माल को कॉन्टैक्ट कर ले अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। आज के जाल रेट अपडेट करते हैं। बजरी 500, 600, क्रीम कॉफी 3000, 4000, फुल कॉफी 2000, गिरे कॉफी 1600 रुपये, कलर बड़ा 1500 रुपये का, 300 रुपये, डब 300 रुपये। मेरा नाम है बात अगर 0300 आज तारीख है 1 मार्च 2025, यौम जफ़ा मुबारक। ये रेट कब तक के हैं? मंडे तक होते हैं, मंडे ट्यूसडे तक, जब तक माल नहीं जाता जब तक के रेट होते हैं 2 दिन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आज के क्या रेट है? आज के रेट है 500, 600 और फ्रिज का रेट है 700 का, और लुटिनों का रेट है 1500 रुपये का, और लपट का रेट है 1500 का, डब जो है 250 रुपये की, और वाइट कॉकटेल 4000 रुपये का है बड़ा, पट्ठा ले रहे हैं 2500 का, ये ले रहे हैं 2400 का, पट्ठा ले रहे हैं 1600-1700 रुपये का। अभी ये किसी सूरत हाल है, बाकी